Hello everyone, welcome to my new channel. I hope you guys have a good day. So today, as we have seen in thumbnail, आपको पता लग ही गया होगा कि मैं किसके बारे में बात करने वाला हूँ. I'm talking about a gaming accessory जो बहुत ज़रूरी है. I mean हर गेमर के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है और Flipkart, Amazon दोनों पे भी है वो. So I'm talking about this beast. This beast. This is Zeb-Transformer from Zebronics, wired keyboard and mouse. I bought this on Amazon sale and trust me, this is something you guys need. If you're a gamer, आप gamer हो तो ये चीज़ आपके लिए ज़रूरी है because ये चीज़ this makes feel like we are premium gamer guys. So पहली बात Amazon ने मुझे फटाफट डब्बा भेजा. That's fine. अंदर से सब ठीक था. So okay, not an issue. But yeah, let's open it and see. पर मैं थोड़ा पढ़ के बता देता हूँ. Braided cables है सबकी, of course. That is पता होता है वो गेमिंग माउस एंड कीबोर्ड्स में वो होता ही मैक्सिमम. एंड एक्स्ट्रा थिंग इज इसमें कोई रुपीज़ साइन की है एक्स्ट्रा दे रखी है, वो भी देख लेंगे हम. और nothing surprising. I mean this is nice. Actually MRP 2000 बट मुझे शायद ये 1149 में मिला था. आई थिंक या 1199 नहीं, सेल में था. 1100 में हो सकता है. बट दिस इज़ नाइस इन दिस रेंज. सो लेट मी ओपन दिस. Okay guys, so you can see the partition. Here's the keyboard, here's the mouse, and simple है, nothing much. पहले हम ये पेपर्स निकाल लेते हैं इसकी. Let's see. Nothing, just figure. मेरे हिसाब से this is nothing important, so let's leave them aside. So first I think I will be taking out mouse. Okay, so here is the mouse wrapped up. Wow, that is some cool mouse guys. See this, it is like जैसे उन्होंने बोला ना ट्रांसफॉर्मर, ये ट्रांसफॉर्मर की तरह बनाया उन्होंने. देखो साइड में भी दो बटन्स हैं, क्लिक वाला है, एक मिडिल बटन है, ज़ेब्रोनिक का साइन है यहाँ पे. आई थिंक ये लाइट अप होगा साइन भी. एंड नाइस व्हील. आई मीन ब्रांडेड केबल है जैसे मैंने मेंशन किया था पहले. सो इट इज़ सेम बट इट इज़ रियली कूल. बहुत कूल लग रहा है यार ये. मतलब मेटालिक भी इसमें साइड में, यू नो, सी मेटालिक इनसाइड ऑल्सो लिटिल बिट प्लास्टिक एंड नट्स. इट्स काइंड ऑफ कूल. ओके, इसे हम साइड में रखते हैं. अब हम निकालेंगे द रियल बीस्ट, द कीबोर्ड. वाओ, ये मेटालिक है. ओके गाइस, दिस इज मेटालिक. आई मीन द बेस वेयर कीबोर्ड स्टैंड इज मेटालिक, कंप्लीटली मेटालिक. सीरीज एंड लोगों इसकी बात कर रहा हूँ. ये जो है ना ये मेटालिक के साथ, बट नीचे से तो ऑफकोर्स प्लास्टिक है, बट ये मेटालिक है. एंड सी हाउ नाइस कीज है. एंड हियर इज द रुपी की, यू नो, आई वाज सेइंग दैट इज मेंशन रुपी की. दिस इज नाइस. यहाँ पे दे रखे हैं लाइट के लिए भी. दिस इज स्पेशल बटन फॉर द लाइटिंग. अभी हम चलाएंगे तब देखोगे आप, यू विल सी दिस. सो ठीक है, देख लिया आपने ब्रांडेड वायरस की भी. अब हम इसे चला के देखेंगे. आई नो आप सब वो ही वेट कर रहे हैं इस चीज़ के. सो ओके, लेट्स डू दिस. Seriously, look at this here. Look at the details of this mouse here. I mean, wow, just wow. You see the color change. मैं बता रहा था ना इस साइन पे लाइट आई. सीरीज
इस बटन से आई मीन ये कुछ ब्लिंक करता है, स्पीड 1, स्पीड 2, speed 3 of blinking. So, oh no, it's slowing. Okay, so we don't see. So this is like, this is in real transformer. Same इसका नाम transformer ही रखना चाहिए. It is like built like that. You see that? And let me now show you the keyboard. Guys, this is an amazing thing. Look at this. Look at this keyboard. This is wow keyboard, and you can also change like the brightness. See this function key and this up and down. See, खत्म हो गई लाइट, आगे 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 ब्राइटनेस कम ज़्यादा के लिए ब्राइटनेस कम ज़्यादा. और एक और चीज़, ये लाइट वाला बटन, सी द मैजिक नाउ. दिस इज़ ऑसम यार, कितना कूल है. सो इसमें 3 मोड है. 1 RGB, सेकंड मिक्सचर एंड थर्ड इज दिस लाइट वर्जन. आई थिंक ये बहुत कूल वर्जन है यार. आई मीन, और आप हर एक इसमें वो कर सकते हो ब्राइटनेस वाला हर मोड में. तो मैं ये मुझे सच्ची बताऊँ, मुझे ये वाला कलर चल रहा है, येलो पर्पल. So I'll be keeping this. This is so cool यार. I mean, keys भी nice है. Keys भी बहुत nice है यार. Look at this. This combination is mind blowing. इसे आप खरीद लो भाई. मतलब अगर आप गेमर हो ना, so this is a must for you. This is a real must thing for you. Under 12K, this is amazing. I mean, you should buy this. Zebronics is a trusted brand. तो आप ये पक्का खरीदें अगर आप गेमिंग आपको पसंद है तो. दिस एक ज़रूरी चीज़ है गेमर के लिए. एक्चुअली आई एम नॉट दैट काइंड ऑफ हैवी लेवल गेमर, बट स्टिल आई लाइक दिस. एंड पहले मैं HP का खरीद रहा था, बट फिर मैंने कॉम्बो देखा, सो मुझे लगा कि दिस डिजर्व टू बी माई टेबल. एंड और अब लग रहा है कि सच में मैंने बहुत सही डिसीजन लिया. बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है, मेटेलिक माउस की क्वालिटी बहुत अच्छी है, और Zebronics जो ब्रांड है वो बहुत मस्त है. तो आई विल से यू गाइज बाय दिस इफ़ यू रियली लाइक दिस. एंड सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. सो इफ़ यू आर अ गेमर, you want a premium look on your gaming laptop, so this is an important accessories. Okay, so guys, meet you later with the next video. Just subscribe and hit like button, make this family strong and launch. So मिलते हैं अगली वीडियो में. Till then, brown Monday. Yeah.